बरसात के दिन शुरू हो चुके हैं और इन दिनों में सर्दी, खांसी, रनिंग नोज ये होना एक कॉमन बात है। अगर बारिश में भीगने के कारण या फिर उसके कारण होने वाले सर्द मौसम के कारण आपको सर्दी, खांसी, बुखार जैसी प्रॉब्लम्स हो रही है, तो इसके लिए होम्योपैथी की ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करती है। ये मेडिसिन है रेस्टॉक्स। इसे 30 पोटेंसी में आपने लेना है। 2 ड्रॉप्स 10 डोज में दिन में 3 से 4 बार आप अगर लेते हैं, तो आपको बरसात के दिनों में होने वाली सर्दी, खांसी, बुखार जैसी प्रॉब्लम्स बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। पर ध्यान रहे, इसे आप जितना जल्दी शुरू करेंगे, उतना जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा।